हेलो एंड वेलकम। स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। और मेरे हाथ में है एक डंडा बड़ा सा। ओ डरो मत, इसलिए नहीं है कि किसी को मारा जाए, बल्कि मैं इस पे एक अच्छी सी चीज़ बना के लाऊंगा। ठीक है, तो चलते हैं। गर्मी है भाई, गर्मी, हाय गर्मी। तेज धूप, कड़कती भड़कती धूप। इस वक्त मैं जा रहा हूँ अपने इस एलिमेंट को लेने, और बताऊँगा क्या बना रहा हूँ। उसके लिए आप वीडियो के साथ बने रहिए और फिर पता चलेगा क्या मैं इस पे बनाऊँगा। आपको बीच में पता चल जाएगा। ठीक है, ये हमारे यहाँ घास लग चुका है, सूखी घास। सर्दियों के लिए ऐसे पेड़ पे लगाया जाता है, और फिर जो है जब घास की ज़रूरत होती है इसको खोल के घास दिया जाता है। हाय हाय हाय, क्या नज़ारा, हरे भरे पेड़, अभी हरियाली है। ये चौलाई के खेत। आ गया हूँ मैं यहाँ पे। सामने जो है वो चीज़ तैयार हो रही है। ठीक है, हाँ, जल्दी सस्पेंस ख़त्म होने वाला है कि मैंने क्या बनवाया है। हाँ जी, बब्बी चंबा, ठीक। हाँ, साइड को बहुत बढ़िया। खुला रखा देगी। हाँ,
बारीकी से।
तो दोस्तों ये है मेरा वो इक्विपमेंट जो मैंने बनाया था, ठीक है। ये एक भाला टाइप का मैंने बनाने की कोशिश की थी, और ऐसा इसलिए क्योंकि आप देख पा रहे होंगे मेरे पीछे जो लोकेशन है, जिस हिसाब से हमारा घर जंगल में है, तो थोड़ी सेफ्टी अपने घर में रखनी पड़ती है। और फिर थोड़ा मन था ऐसी चीज़ बनाने का, एक धारदार हथियार, एक जो हमारे शास्त्रों में है, जो हमारे हम टीवी सीरियल में देखते आए हैं कि ऐसा भी कुछ होता है। तो ये उस बंदे ने जो है बहुत कमाल की चीज़ बनाई है। यहाँ से इसको जो है मजबूती मिलेगी, ठीक है। और ये जो है कील लगा रखी है, एक के तार जो है रोल कर रखा है इसको मजबूती देने के लिए। लकड़ी भी काफ़ी जो है हार्ड है। तो कमेंट में बताइए आपको कैसा लगा ये। अभी थोड़ी इसमें धार चढ़ानी और है, उसने कम धार चढ़ाई है, मैं अपने आप चढ़ाऊँगा बाकी, लेकिन बहुत तीखा है, ठीक है। इसका मैं टेस्ट आपको अगली वीडियो में बताऊँगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।